Hello kids, welcome back. In last video, we had learned to identify greater number and smaller number or numbers which are equal. And we had also learned arranging the numbers in ascending and descending order. Now you can easily tell which is greater number and which is smaller number by using their place value. And now you can also arrange the numbers in ascending and descending order. In ascending order, we write the numbers from the smallest to the greatest. And in descending order, we write the numbers from greatest to the smallest. Now in today's video, we will learn two new things. Building numbers with the help of given digits. And next is estimation, means we will learn to round up the numbers to the nearest 10. Now, first of all, we will learn to form different numbers from the given digits. To form the smallest number from the given digits, we arrange the digits in ascending order. सबसे पहले सबसे छोटा डिजिट लिखते हैं, उसके बाद उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा. Zero comes at second place just after the smallest digit. अगर आपको उन digits में zero भी दिया गया है, तो zero को कभी भी शुरू में नहीं लिखते हैं. Zero से number start नहीं करते हैं. Zero हमेशा second number पर आता है. सबसे पहले zero के बाद वाला smallest number आएगा. ठीक है? To form the greatest number, we arrange the digits in descending order. Greatest number अगर हमने बनाना है, तो digits को हम descending order में लिखेंगे, मतलब सबसे पहले सबसे बड़ा number, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा. And not only this, you can make many more numbers by shuffling the places of the digits. Digits की places change करके आप और बहुत सारे numbers बना सकते हैं. Example, let's take the digits 8402. To form the smallest number here, you can see 0 is given, which is the smallest digit among them. Shall we start with 0 to form the smallest number? No, you remember we cannot begin with 0. So, we will see the next smallest number, that is 2. So, we will begin with 2 and the number will be 2048, that becomes 2048. Kyunki smallest number बनाने के लिए हम ascending order में लिखते हैं digits को और greatest number बनाने के लिए we will write in descending order. सबसे पहले सबसे बड़ा digit, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा. तो what will be the number? Let's arrange the digits 8420 and the number becomes 8420. Okay, let's see what other numbers can be made by shuffling the places of these digits. You can make 4802 or 4820 or 8240 or it can be 8204, it can be 2084 or you can make 2480. Isn't it fun? How many numbers can be made with just these four digits? You can play a game of making numbers with some other digits with your papa, mama or siblings. Okay, next we are going to learn estimation. Now question arises, what is estimation? Estimation hota kya hai? Okay, suppose you went to shopping mall with your parents and you bought shoes, a dress and a storybook there. Your parents paid 562 rupees for shoes, 378 rupees for the storybook and for dress they paid 2520 rupees. जब आप वापिस घर आए तो आपके एक फ्रेंड ने पूछा कि what is the price of these things? कितने की आई हैं ये चीजें? तो your parents replied कि बेटा shoes तो आए around 560 के, storybook आई approximately 380 rupees की,
और ड्रेस लगभग 2500 रुपीस की थी. सो यू नो इट वॉज नॉट द एग्जैक्ट प्राइस बट उसके आसपास का ही कुछ था. नाउ रिमेंबर वी राउंड अप द नंबर्स टू एस्टिमेट द फिगर्स और अमाउंट्स. किसी भी फिगर या अमाउंट का एस्टिमेट करने के लिए हम उन नंबर्स को राउंड ऑफ करते हैं. एंड एस्टिमेशन मेक्स इट इजियर टू रिमेंबर नंबर्स एंड वर्क विद देम. एस्टिमेट जो है वो किसी भी नंबर को याद रखना हमारे लिए आसान बना देता है. नाउ वी विल लर्न राउंडिंग ऑफ द नंबर्स टू द नियरेस्ट 10. लेट अस अंडरस्टैंड इट विद द हेल्प ऑफ नंबर लाइन. लेट अस राउंड ऑफ 43. द नंबर 43 लाइज बिटवीन 40 एंड 50. और हम क्या देख रहे हैं, 43 किसके ज्यादा पास है, 40 के या 50 के? इट इज नियरर टू 40. सो 43 विल बी राउंडेड ऑफ टू 40 क्योंकि वो 43 के ज्यादा पास है और 43 से 50 बहुत दूर है, इसलिए वी विल राउंड ऑफ इट टू 40. लेट अस टेक वन मोर एग्जांपल. नाउ वी विल राउंड ऑफ 68 टू द नियरेस्ट 10. फॉर दिस वी विल सी 68 लाइज बिटवीन 60 एंड 70. सो वी विल टेक नंबर लाइन फ्रॉम 60 टू 70. एज वी कैन सी 68 इज नियरर टू 70 देन इट इज टू 60. 68 70 के ज्यादा पास है और 60 से दूर है. सो वी विल राउंड ऑफ 68 टू 70. नाउ लेट अस राउंड ऑफ 85. नाउ रिमेंबर वन थिंग, इफ द नंबर लाइज मिडवे बिटवीन टू टेंस, अगर नंबर टू टेंस के बिल्कुल बीच में मिडवे में पड़ता है देन इट इज ऑलवेज राउंडेड अप टू द हायर नंबर. तो उसको बड़े नंबर पे राउंड ऑफ करते हैं. एज 85 इज मिडवे बिटवीन 80 एंड 90. 85 जो है वो 80 और 90 के बिल्कुल बीच में पड़ता है. सो इट इज राउंडेड टू 90. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड इट विद हेल्प ऑफ मोर एग्जांपल्स. वी विल राउंड ऑफ द नंबर्स टू द नियरेस्ट 10. आवर फर्स्ट नंबर इज 852 एंड इट विल बी राउंडेड टू 850 क्योंकि 52 50 और 60 के बीच में आता है और 52 50 के ज्यादा पास है और 60 से दूर है. तो 852 विल बी राउंडेड टू 850. नेक्स्ट इज 1479. तो इट इज सिंपली नियर टू 1480. एंड नेक्स्ट नंबर इज 5624. नाउ 24 इज नियर टू 20 देन 30. 24 20 के ज्यादा पास है, 30 से तो पास नहीं है. तो वी विल राउंड इट टू 5620. नेक्स्ट नंबर इज 1365 एंड यू नो 65 लाइज मिडवे बिटवीन 60 एंड 70. और जो नंबर मिडवे में पड़ता है उसको नेक्स्ट नंबर पर राउंड ऑफ करते हैं, नेक्स्ट 10 पर राउंड ऑफ करते हैं. तो इट विल बी 1370. एंड लास्ट नंबर इज 4211. एंड आपको पता है 11 तो 10 के बिल्कुल पास है. तो इट विल बी 4210. नाउ इट्स एक्टिविटी टाइम. Ask your mother the price of different groceries like pulses, rice, atta, oil, besan, salt, maggi or anything. Note down the price in your notebook or drawing sheet and round off the figure to the nearest 10. क्या करना है आपने, अपनी मम्मी से अलग अलग चीजों के प्राइस पूछने हैं. जैसे दालों के आटा का प्राइस पूछेंगे, राइस का पूछेंगे, ऑयल का पूछेंगे या और बहुत सारी चीजें आती हैं घर में, फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आती हैं. तो उनमें से किन्हीं भी
फाइव थिंग्स का आप प्राइस पूछो एंड उसको अपनी नोटबुक या ड्रॉइंग शीट पर नोट करो. और उसके बाद क्या करना है, हमने उनके प्राइसेस को हम राउंड ऑफ करेंगे. राउंड ऑफ द प्राइसेस टू द नियरेस्ट 10. इट विल बी अ फन. ओके, डू इट. सो हियर कम्स एन एंड टू आवर टुडेज सेशन. आई होप यू एंजॉयड इट एंड इट वॉज रियली हेल्पफुल टू यू. थैंक यू.